हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू गोश्त की रेसिपी। वैसे तो आलू गोश्त की जो ये सालन है सभी के घर में अलग अलग तरीके से बनता है, तो एक बार आप मेरे तरीके से भी ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम के करीब गोश्त लिया है और उसमें जो है मैंने कुछ गरम मसाले भी डाल दिए हैं, खड़े मसाले। और उसके बाद मैंने जो डाले हैं अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। मैंने 4 बड़े बड़े प्याज लिए थे तो मैंने डाल दिए हैं। फिर थोड़ी सी हल्दी डाली और 1 चम्मच भर के मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर और 2 चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। नमक भी मैंने इसमें स्वाद के अनुसार डाल दिया है, और अगर कम जो रहता है हम बाद में भी इसको डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने करीब इसमें 200 ml के करीब मैंने इसमें तेल डाला है। आलू गोश्त का जो सालन है तो इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही चलेगा, तो मैंने इसमें 150-200 ग्राम के करीब जो है तेल डाल दिया है। और उसके बाद मैंने इसमें 1 कटोरी भर के पानी डाला है। और बस हमें करना कुछ नहीं है, बिल्कुल ही सिंपल तरीके से ये सब्ज़ी बनने वाली है। उसके बाद जो है हम इसको सारे मसालों को इसमें मिला लेंगे और कुकर का ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने के बाद हमें जो है गैस चालू कर देना है और उसके बाद हमें इसमें लगानी है 4 सीटी। तो चलिए 4 सीटी लग चुकी है। अब हम इसको खोलकर देखते हैं कि कैसा हमारा गोश्त तैयार हुआ है, गला है या नहीं, तो चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है गोश्त का, और गोश्त काफ़ी भुन चुका है। तो इसमें थोड़ी सी ही, अगर आपको लगता है कि पानी है तो आप जो है ना इसको खोल करके भून लीजिए, और जब तक कि ये जो ऑयल है ये अलग ना हो जाए और अच्छे से खुशबू ना आने लगे भुनने की। उसके बाद मैंने इसमें डाली है 3 से 4 चम्मच बड़े बड़े भर के दही। और दही जो है आलू गोश्त को खट्टा करने के लिए है। आप चाहे तो टमाटर का पेस्ट भी इसमें डाल सकते हैं, और अगर आपको दही नहीं डालनी, नहीं तो आप दही का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दही का यूज़ किया है। और उसके बाद फिर से हमें 3-4 मिनट के लिए इसको अच्छे से खूब भून लेना है। दही डालने के बाद 5 मिनट तो ज़रूरी लगेगी भूनने में, तो आपको इसको 5 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। और जब इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए ना और ऑयल जो है अलग अलग होने लगे, तब हम इसमें जो हमारे आलू कटे हुए रखे थे वो हमें इसमें डाल देना है। आलू भी मैंने इसमें 500 ग्राम ही लिए हैं, क्योंकि आलू गोश्त बनना है तो मैंने इसमें आलू भी बराबर ही डाले हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है आधा लीटर के करीब पानी। आप अपने जायके के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने 8 से 10 जो है हरी मिर्च बीच से कट करके रखी थी वो भी डाल दी है। और फिर से हमने इसका ढक्कन लगाना है और इसमें सिर्फ 2 सीटी लगानी है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना सालन। देखते हैं हम कैसा बना है कैसा नहीं। तो ये देख सकते हैं कितनी अच्छी तरी आई है, और बहुत ही अच्छा और टेस्टी हमारा सालन बनके तैयार हुआ है, बिल्कुल इजी मेथड से, जिस तरीके से घर में बनाते हैं ना जो बिगनर्स होते हैं उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही आसान है। जो खाना बनाना सीख रहे हैं तो वो आसानी से सीख सकते हैं। बहुत ही आसान और इजी रेसिपी है, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से तरी भी बनकर रेडी हुई है और गोश्त भी अच्छे से गला है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो एक लाइक करें, कमेंट करें, और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।